Hello guys, after many questions on Forex, there has been a lot of kind of requests from the student side on one question from merger and acquisition chapter, and that question is question number 59, practice manual, page number 13.85. Okay, I'll write on the answer sheet. This is question number 59, page number 13.85 of the practice manual. And the chapter's name is Merger and Acquisitions. So when I see this question is not 100% like, to be very frank, on a merger acquisition side. This is an example of more of a venture capital investment in a particular company, which is in the form of a distressed situation at this point of time. This question would be applicable for both the curriculums, new curriculum as well as old curriculum. There is no segregation as such that this question would be asked only in old curriculum or it cannot be asked in new curriculum, number one. Number two, I find this question as very important from the upcoming exam point of view. So I here take an opportunity to explain this sum. Okay, start. Personal Computer Division of Distress Limited, a computer hardware manufacturing company, has started facing financial difficulties for the last 2 to 3 years. The management of the division headed by Mr. Smith is interested in a buyout on 1st April 2013. However, to make this buyout successful, there is an urgent need to attract substantial funds from venture capitalists. Matlab, company problem mein hai. Jab tak koi venture capitalist aake paise nahi dalega, तो अपनी कंपनी को बचा नहीं पाएंगे. When Cap, a European venture capitalist firm, has shown his interest to finance the proposed buyout, Distress Limited is interested to sell the division for rupees 180 crore, and Mr. Smith is of opinion that an additional amount of rupees 85 crore shall be required to make this division viable. The expected financing pattern आपको दिया हुआ है. तो basically यहाँ पे ये चल रहा है सब में कि पैसे डालने पड़ेंगे और financing का जो pattern होगा वो यहाँ पे mention किया हुआ है guys. Okay? So कैसे चलेगा ये? Management का होगा 60 करोड़ रुपया in the form of equity. When cap से अपन लेने वाले हैं equity shares 22.5 करोड़ के, 9% debentures with attached warrant. Warrant क्या होता है? Warrant will give you a right to convert your debentures into certain number of equity shares somewhere in future. Okay. Then 8% loan, 160 crores ka hai. Aur total jo requirement hai, ya total jo aapki financing pattern hogi, wo 265 ki crores ki hai. Samme aage bola hai, the warrants can be exercised any time after 4 years from now for 10 equity shares at the rate of rupees 120 per share. ये ऑप्शन मैनेजमेंट शायद वेंचर कैपिटल को देने वाला है. द लोन इज रीपेबल इन वन गो एट द एंड ऑफ 8th ईयर. द डिबेंचर्स आर रीपेबल. आप देखो क्वेश्चन के अंदर में दो तरह के लोन है. एक है 9% डिबेंचर्स वर्थ ऑफ 22.5 करोड़ विच कैन बी कन्वर्टेड इनटू सर्टेन नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स, और दूसरा है 8% का लोन, उसकी अमाउंट बहुत बड़ी है, वो है 160 करोड़. तो आपका जो लोन का अमाउंट है वो लिखा हुआ है इसके अंदर में कि आप प्रिंसिपल और इंटरेस्ट, लोन इज रीपेबल वन गो, वन शॉट पेमेंट होनी है, बट डिबेंचर्स वुड बी पेड इन इंस्टॉलमेंट्स बोथ प्रिंसिपल एंड इंटरेस्ट अमाउंट ओवर अ पीरियड ऑफ 6 ईयर्स. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट गाइस एंड वी जस्ट कैन नॉट लाइक स्किप दिस. कंसिस्टिंग ऑफ प्रिंसिपल एंड इंटरेस्ट टूगेदर, दैट मीन्स कहीं ना कहीं शायद ये लोग EAI की बात कर रहे हैं, इंस्टॉलमेंट इंक्लूसिव ऑफ इंटरेस्ट. ओके, तो प्रिंसिपल कंपोनेंट और इंटरेस्ट कंपोनेंट दोनों साथ में रहेगा. अगर क्वेश्चन में ये इक्वेटेड एनुअल इंस्टॉलमेंट कैलकुलेट करके नहीं दिया हुआ होगा तो डेफिनेटली अपने को वो कैलकुलेट करना पड़ेगा और फिर ही सम आगे बढ़ेगा. राइट, आगे बढ़ रही हूं मैं. फिर लिखा हुआ है इसमें, मिस्टर स्मिथ इज ऑफ व्यू दैट proposed dividend shall not be kept more than 12.5% of the distributable profits. I'm just underlining
the important part here, distributable profits. Okay, for the first 4 years, right? These 4 years, again and again, it's coming. I think the question will be done for 4 years only. The forecasted EBIT after proposed buyout is as follows. They have given the EBIT for the coming 4 years. Applicable tax rate is 35%, and it is expected that it shall remain unchanged at least for 5-6 years. In order to attract VenCap, aap samjho baat ko. Mr. Smith is waqt paise ki bahut jyada zarurat mein hai. So obvious hi baat hai ki they would try to make some promises to the venture capital so that they get attracted and they invest the money into the distressed company. Yahan pe likha hua aap dekho clearly, in order to attract the VenCap, Mr. Smith stated that book value of equity shall increase by 20% during the above 4 years. Mr. Smith ne kya bola venture capital ko ki hamari agar aap logon ne paise lagaye to hum itna grow karenge ki hamari book equity, language bahut zyada important hai yahan pe, book value of equity. Guys, ye book value of equity is nothing but your paid up capital and reserves. That means kahin na kahin aapka sum अकाउंट्स के परस्पेक्टिव से चल रहा है. व्हेन आई से अकाउंट्स के परस्पेक्टिव से, आई ऑल्सो मीन टू से कि SFM में ऑल द कैलकुलेशंस आर डन ऑन हार्ड कैश, द कैश फ्लो पार्ट. बट इफ द क्वेश्चन इज टॉकिंग समथिंग लाइक इन अकाउंटिंग टर्म्स, सो बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी इज पेड अप कैपिटल प्लस रिजर्व विच इज अ वेरिएबल कमिंग डायरेक्टली फ्रॉम योर फाइनेंशियल स्टेटमेंट. सेल इंक्रीज बाय और बैलेंस शीट वी कैन से बाई 20%. ये बंदा क्या बोल रहा है कि अगर आप लोगों ने पैसे लगाए तो मेरी कंपनी की जो बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी है वो 20% पर एनम से बढ़ेगी. लेट्स अंडरलाइन दिस 20% ऑल्सो. ऑल्दो VenCap हैज शोन देयर इंटरेस्ट इन इन्वेस्टमेंट बट आर डाउटफुल अबाउट द प्रोजेक्शंस ऑफ द देर डाउटफुल ग्रोथ इन द वैल्यू एज पर द प्रोजेक्शंस ऑफ द मिस्टर स्मिथ. इसको डाउट आ रहा है कि शायद 20% से कंपनी नहीं बढ़ पाएगी. Further, VenCap also demanded that warrants should be convertible in 18 shares instead of 10 shares. Ye actually do ek part hai. Ek question mein, question bahut lamba main padhungi pura, but aapko thoda sa navigation provide kar dete hu. Shayad us question mein aage jaake aapko ye bolega ki aap proof karke batao ki company ki jo book equity hai wo 20% se badh rahi hai ki nahi badh rahi hai. Aur dusra, अगर हम एक वारंट का 10 शेयर्स की जगह 18 शेयर्स एक्सेप्ट कर लेते हैं तो सिचुएशन क्या होगी. सो ब्रॉडली वी हैव टू डू टू कैलकुलेशंस हियर, वन फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ कंप्यूटिंग द बुक वैल्यू वेदर इट इज ग्रोइंग एट 20% और नॉट, एंड वन इफ 18 शेयर्स का डिमांड एक्सेप्ट हो जाता है तो क्या होगा. यू आर रिक्वायर्ड टू डिटरमाइन वेदर और नॉट द बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी इज एक्सपेक्टेड टू ग्रो बाई 20% पर ईयर. Further, if you have been appointed by Mr. Smith as an advisor, then whether you would suggest to accept the demand of VenCap of 18 shares instead of 10 or not. ये आपका पूरा सम है. तो गाइस, अपने को दो चीजें करनी होगी, बट उसके करने के पहले हमें कुछ वर्किंग नोट्स बनाने पड़ेंगे. फॉर एग्जाम्पल, अगर हमें बुक इक्विटी की ग्रोथ दिखानी है तो हमें 4 साल की बुक इक्विटी कैलकुलेट करनी पड़ेगी प्रोजेक्टेड. और बुक इक्विटी कैलकुलेट करने के लिए अपने को चेक करना पड़ेगा कि हमारा ओपनिंग बुक इक्विटी क्या है. तो लेट अस चेक आउट ऑन द ओपनिंग बुक इक्विटी. लुक एट हियर, अपनी ओपनिंग बुक इक्विटी होगी मैनेजमेंट की 60 करोड़ और साथ में VenCap का 22.5, दैट कम्स टू 82.5 करोड़. ये जीरो में अपन खड़े हुए, राइट है. तो 60 करोड़ और 22.5 करोड़ की बुक इक्विटी जीरो में है. और उसके बाद हर साल आपके P&L में जो अमाउंट डिविडेंड देने के बाद बच जाएगा वो रिजर्व्स को ट्रांसफर हो जाएगा. तो वो जो रिजर्व्स वाला अमाउंट होगा वो 82.5 में हर साल ऐड होता चला जाएगा. ओके, सो दैट इज दैट कैलकुलेशन वी हैव टू डू. एंड इन ऑर्डर टू प्रिपेयर अ P&L स्टेटमेंट, अपने पास में डेटा होना चाहिए EBIT का, जो कि सम में दिया हुआ है. तो EBIT से अगर मैं सम को चालू करती हूँ तो EBIT में हमें दो इंटरेस्ट माइनस करने पड़ेंगे, जो दो लोन अपने VenCap से ले रहे हैं. तो एक लोन है आपका डिबेंचर का और एक लोन है आपका वो जो 8% का लोन है. तो दोनों का इंटरेस्ट अपने को माइनस करना पड़ेगा तो जाके अपने को मिलेगा EBT. EBT में से अपन टैक्स माइनस करेंगे तो अपने को PAT मिल जाएगा. PAT में से डिविडेंड
12.5% का डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो हमें प्रॉफिट्स टू बी ट्रांसफर्ड टू रिजर्व्स मिल जाएगा. ओके, सो वी कैन डिस्कस मोर व्हेन आई एम डूइंग द सम, बट यू हैव टू ऑल्सो टेक केयर दैट व्हाइल टेकिंग द इंटरेस्ट टर्म लोन की प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि टर्म लोन बुलेट रीपेमेंट हो रहा है, मतलब इंटरेस्ट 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 एंड द होल रीपेमेंट. बट प्रॉब्लम आएगी अपने को डिबेंचर में, बिकॉज डिबेंचर में आपका आपकी जो इंस्टॉलमेंट पे हो रही है उसके अंदर प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों होगा. तो अगर ये दोनों होंगे तो आपको बाइफरकेशन करनी पड़ेगी इंटरेस्ट को प्रिंसिपल से, बिकॉज टैक्स कैलकुलेट करने के पहले ओनली इंटरेस्ट इज अलाउड टू बी टेकन एज एन एक्सपेंस एंड वी कैन नॉट टेक द प्रिंसिपल कॉम्पोनेंट देयर. So lots of discussion will come in. So let's go ahead and solve the sum. Okay, so this is question number 59 of practice manual. And this is page number 13.85. Okay, this is the question. I really feel this question is very very important actually. Okay, let's start. तो सबसे पहले हमें book equity बनानी है. तो book equity के लिए BIT directly दिया हुआ है, उसमें से minus होगा interest on term loan, उसमें कोई calculation करनी नहीं है. अपने को सबसे पहले compute करना चाहिए कि अगर debenture 22.5 करोड़ का है और 9% उसके ऊपर ब्याज है और 6 साल में पूरा डिबेंचर का जो मेच्योरिटी है वो खत्म होने वाला है, तो अपने को सबसे पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा दैट हाउ मच इंस्टॉलमेंट शुड बी पेड सो दैट द डिबेंचर ऑफ 22.5 करोड़ इज रीपेड कंप्लीटली अलोंग विथ इंटरेस्ट. ओके, स्टार्ट. सो लेट्स प्रिपेयर वर्किंग नोट्स. Number one, computation of equated annual installment. Okay, so I assume that by now, when we are doing the practice manual, you know how to calculate the equated annual installment of a loan. Okay, so here basically मैं फिर भी बताऊंगी आपको, ये PVA equal to A into PVA R comma N. ये वाला जो PVA है ये आपका factor है और ये वाला PVA आपका amount है. तो यहाँ पे I can write 22.50 then A into PVA, the rate of the debenture is 9% एंड द मेच्योरिटी आई थिंक इज 6 years. तो हमें ये इक्वेशन से ये निकालना है कि कितना अमाउंट हम हर साल पे करें सो दैट कि हमारा 22.50 करोड़ का डिबेंचर 6 साल के अंदर में ब्याज और प्रिंसिपल के साथ पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाए. लुक एट दैट. सो 22.50 इक्वल टू ए, द फैक्टर वुड बी लाइक दिस. सो दिस विल बी 1 divided by 1.09, because 9% is the rate. 1, 2, 3, 4, 5 and 6 and GD. So I get the rate as 4.486. So your installment every year would be 22.5 divided by 4.486. That gives me an installment of 5.0156. ओके, इसका यह मतलब हुआ कि अगर हर साल 5.0156 करोड़ का अगर लोन रीपेमेंट रादर करा जाए तो द होल ऑफ द डिबेंचर्स ऑफ 22.5 करोड़ वुड बी रीपेड अलोंग विथ इंटरेस्ट ऑफ 9% पर एनम. ओके, ये एक चीज हो गई. नाउ अब इसके अंदर क्योंकि दोनों ब्याज और प्रिंसिपल दोनों है, P&L में अपन को सिर्फ ब्याज चाहिए, प्रिंसिपल चाहिए नहीं अपने को, तो मेरे को बाइफरकेट करना पड़ेगा. वैसे तो आप हिसाब सिर्फ 4 साल का बनाओगे तो भी चलेगा, क्योंकि हमें 4 साल का ही हिसाब बनाना है, लेकिन लेट्स कंप्लीट सो दैट योर
people have better understanding. B, computation of loan amortization table. So this is something everybody knows. So year 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Okay? Then outstanding ka column aayega, interest at the rate of 9% ek column aayega, then principal component ka ek column aayega, aur last column aayega equated annual installment ka. Theek hai, ab yahan pe main lene wali hu 22.50 crore, matlab 1 ke end pe apna 22.5 crore pura outstanding hai jab tak humne installment nahi diya hai. Okay, so 22.5 into 9% is 2.025, matlab itna interest accrue kar chuka hai, lekin humne pay kitna kiya hai. Ab dekho, humne pay kiya 5.0156 crore ka. To jo extra amount hai wo aapka jayega principal amortization mein, minus 5.0156, that gives me 2.9906. Okay, now your principal will get reduced by 2.9906 for the next year. So this will be 19.5094. Okay, into 9% will give you 1.756. Okay, 1.756, and again I pay 5.0156. ये अपना due हो रहा है, अपन ये pay कर रहे हैं. Okay, we are paying the EAI and due हो रहा है अपना ब्याज. तो साथ में क्योंकि ज़्यादा amount अपन ब्याज से दे रहे हैं, वो balance amount अब से अपना loan का amount कम हो जाएगा. Okay, so minus 5.0156, that gives me 3.2596. So guys, this is how it will be calculated. So let's do it quickly now. That is now 16.2498. Then it is 1.462. Then this is again 3.5536. And this is 5.0156 again. Then the next one would be 12.6962. The interest is 1.143. Then the amount of principal repaid is 3.8726, and this will be 5.0156. Okay, so now 12.6962 8726 gives me 8.824 into 0.09 gives me 0.794, minus 5.0156 gives me 4.221, and again 5.0156. So plus 8.824 will give me 4.603 into 0.09 will give me 0.414, minus 5.0156, that gives me 4.601. Okay, and this is 5.0156. Look at here. मैंने फिर से रिपीट कर रही हूँ, हमें सिर्फ 4 साल के लिए बनाना था, मैंने 6 साल का बनाया है ताकि आपको एक एक्स्ट्रा पॉइंट भी बता पाऊँ. अब ये वाला और ये वाला अगर आपका मैच कर गया है, मतलब जितना बाकी था उतना ही आपने पे कर दिया, देन दैट मीन्स योर कैलकुलेशंस आर करेक्ट. ओके, तो यहाँ पे थोड़े राउंडिंग ऑफ के फर्क तो आएंगे नेचुरली, बिकॉज वी आर राउंडिंग ऑफ अ लॉट इन टर्म्स ऑफ द, बिकॉज करोड्स में डेटा है और कहीं पे अपन 2 में ले रहे हैं, कहीं पे 3 में ले रहे हैं. दैट इज हाउ द राउंडिंग ऑफ इज अफेक्टिंग योर फाइनल आंसर. ठीक है, ये अपना रेडी हो चुका है. अब अपने P&L स्टेटमेंट प्रोजेक्टेड बना रहे हैं अगले 4 साल के लिए. तो सी, प्रेपरेशन ऑफ preparation of statement showing
value of equity. Okay, so here guys, I'm going to take particulars, then the years will be 1, then 2, then 3 and 4. Fine. Now what I will do, I will take sabse pehle EBIT, wo aapke sum mein already diya hua hai. Theek hai? This is 48, then 57, then 68. All the values are in crores. Theek hai na? Okay. Now, interest on 9% debentures that we have just calculated. Ye wala column aayega aapka, ye wala column. Theek hai? But 4 saal ka aayega, jyada nahi aayega. I'm just writing here. So 2.025, 1.756, 1.462, and 1.143. All in brackets because this is your allowed expense. Then minus interest on term loan. So term loan hai aapka, the amount of the term loan is, look at it, let's check it out. Term loan is 160 crore aur uspe 8% ka interest har saal aayega. So 160 into 8% will give you 12.8 every year. So 12.8, 12.8, 12.8 and 12.8. Okay. Then I get my EBT. Okay. So 48 minus 2.025 minus 12.8 will give me 33.175 are 0.175. Then I get 42.444, then 53.7380 and 68.0570. This is the data available, right? Now, ya to aap seedha tax column lo hi mat, kyunki hame to alag se nahi chahiye, aur aap lena chahte to apan le bhi sakte hain. So tax at the rate of 35%. So 33.175 into 0.35 will give me 11.611. Okay. Then 42.444 into 0.35 will give me 14.855. Then 53.7380 into 0.35 will give us 18.808 and 23.82. ये ब्रैकेट्स में आ जाएगा, राइट? सो नाउ पैट, सो पैट विल बी 21.5640, देन 27.5890. आई एम राइटिंग द कैलकुलेशंस लाइक बिकॉज़ वी डू नॉट वांट टू हैव अ वेरी बिग वीडियो. ओके, दिस कैलकुलेशंस यू कैन डू ऑन योर ओन आल्सो, इट इज जस्ट अ प्रोसेस दैट वी आर मोर इंटरेस्टेड. देन 34.93, then 44.2370. अब ये पैट में से डिविडेंड का पार्ट 12.5% के हिसाब से माइनस करना पड़ेगा. 12.5% ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट्स, ओके, माइनस डिविडेंड एट द रेट ऑफ 12.5%. सो ये आएगा 21.5640 इंटू 0.125. आई गेट 2.6955. ओके, तो 2.6955 इसी तरह से अपने को लेना है सारा. 3.4490, देन 4.3660, देन 5.5300. फाइन, अभी आ जाएगा बैलेंस, बैलेंस कैरिड फॉरवर्ड. तो ये आपको बैलेंस अमाउंट कैरी करना है एंड नथिंग एल्स एक्चुअली. तो 21.5640 विल बी 21. माइनस 2.6955 गिव्स मी 18.8685. ओके,
then 27.5890 minus 3.4490, I get 24.14. Okay, so ye ho jayega 24.14, then 34.93 minus 4.3660, and that is giving me 30.564. Then 44.2370 minus 5.53 will give me 38.707. ये हर साल के respective years का बचा हुआ amount है. अब अगर इसमें अपन जो carried forward amount है वो add कर दें तो, so plus balance brought forward. तो मैंने आपको शुरू में दो मिनट पहले बोला था कि मैनेजमेंट की 60 करोड़ की इक्विटी है और 22.50 करोड़ वेनकैप की इक्विटी है. आप दोनों को ऐड करोगे तो 82.5 करोड़ की इक्विटी आती है एट जीरो. वो ऐड होना चाहिए इसमें. तो बैलेंस ब्रॉड फॉरवर्ड हो जाएगा 82.50 करोड़, राइट. तो गाइस ये जो टोटल होगा ना फर्स्ट ईयर का वो कैरी फॉरवर्ड होगा अगले साल में, राइट. लेट्स ऐड दैट 18.8685 प्लस 82.5, तो ये आता है 101.3685. तो ये आपका बुक इक्विटी हुई एट द एंड ऑफ ईयर वन. अब इसको अपन ऐड करेंगे सेकेंड ईयर में, तो ये हो जाएगा 101.3685, इसका टोटल होगा प्लस 24.14, राइट. सो बेसिकली द कैरिड फॉरवर्ड अमाउंट एंड प्लस द बैलेंस ब्रॉट फॉरवर्ड विल बी द बुक इक्विटी ऑफ दैट पर्टिकुलर ईयर. सो 125.5085, here 125.5085 is plus 30.564, that is 156.0725. I write here 156.0725 will give me an amount of plus 38.707. So, aayega 194.7795. This is the book equity of the respective years. Okay, so when they said book value of equity, it was completely from the perspective of P&L and balance sheet. Okay, and not cash flow statement. अभी हमें क्या देखना है कि हमने लगाया तो 82.5 था और हमने चार साल के एंड पे निकाला ये वाला अमाउंट. तो हमें ना CAGR निकाल के देखना पड़ेगा. CAGR क्या होता है कि 82.5 कितनी रेट से पर एनम बढ़ा कि वो चार साल के एंड में हो गया 194.7795. जस्ट चेक इट आउट. सो कंप्यूटेशन ऑफ CAGR, कैन आई राइट गाइस लाइक दिस, 82.5 1 प्लस जी रेस्ट टू द पावर 4 इज 194.7795. ये सबसे आसान तरीका होता है कैलकुलेट करने का. दिस इज अ लाइक कि वो जो रेशियो निकलेगा ना 194.7795 बाय 82.5 का, उसका अपने ज्योमेट्रिक मीन निकाल देते हैं या समथिंग लाइक 1/4 ऑफ द टोटल रिटर्न निकल जाएगा इन टर्म्स ऑफ पर एनम. ओके, सो दिस जी इफ यू सॉल्व 1 प्लस जी रेस्ट टू द पावर 4 इज 194.7795 divided by 82.5 is giving us 2.36. So 1 plus G is 2.361 rest to the power 1/4. If I take a double root of this, डबल रूट क्यों लिया, 1/4 को अगर आप डबल टाइम्स रूट लोगे तो 1/4 मिलेगा आपको. सो जी विल बी इक्वल टू 23.96% पर एनम. सो गाइस पता नहीं मिस्टर स्मिथ सेड फॉर द सेक ऑफ इट पॉसिबली, बट देन द ग्रोथ ऑफ द बुक इक्विटी इज मोर देन 20% पर एनम. एंड एट दिस पॉइंट ऑन दिस कैलकुलेशन I think Wencap shouldn't have any problem for investment
into the company of personal computers. Okay? तो एक बात तो अपने प्रूव हो गई कि भाई जो मिस्टर स्मिथ ने बोला है वो सही है. एक और चीज है इसमें कि मिस्टर स्मिथ 10 शेयर्स देने को तैयार है एक वारंट के लिए और वेन कैप 18 शेयर्स मांग रहा है. तो हमें चेक करना पड़ेगा कि 18 शेयर्स उनको देना चाहिए क्या नहीं देना चाहिए. अगर देंगे तो क्या इम्पैक्ट आएगा. चेक इट आउट, लुक इट हियर. सो हियर, सो ऑन द कंडीशन नंबर 2, मैं आई विल नॉट गो इनटू टू मच ऑफ डिटेलिंग. लुक इट हियर, नंबर ऑफ शेयर्स held by management. Okay? कैसे निकालेंगे अपन? आप चेक करो प्लीज. देखो लिखा हुआ है यहाँ पे कि 60 करोड़ शेयर्स है 10 रुपए के. तो 60 करोड़ शेयर 10 रुपए के मतलब 6 करोड़. आई राइट हियर रुपीज 60 करोड़ डिवाइड बाय रुपीज 10 इज गिविंग मी 6 करोड़ शेयर्स. ठीक है, उसके बाद नंबर ऑफ शेयर्स held by वेन कैप, राइट, ये हो जाएंगे रुपीज 22.5 करोड़ डिवाइड बाय रुपीज 10. दिस विल गिव यू 2.25 करोड़. मतलब 2.25 ऑलरेडी है इनके पास में. अब वारंट का कैसे कैलकुलेट करोगे आप, वो आप चेक करना. अपने पास टोटल डिबेंचर्स हैं 22.5 करोड़ के, राइट है. हर एक डिबेंचर के पीछे 18 शेयर ये लोग मांग रहे हैं. तो 20 सबसे पहले अपन ये निकालते हैं कि नंबर ऑफ डिबेंचर्स कितने हैं इनके पास. तो 22.5 करोड़ डिवाइड बाय 100. व्हाई? बिकॉज द फेस वैल्यू ऑफ द डिबेंचर्स इज रुपीज 100. आई गेट 0.225 करोड़ डिबेंचर्स, राइट. अब ये जो 0.225 करोड़ डिबेंचर्स है इसको अगर अपन 18 से मल्टीप्लाई कर दें तो हमें नंबर ऑफ शेयर्स मिल जाएगा. सो लुक एट हियर, आई विल राइट हियर नंबर ऑफ शेयर्स टू बी हेल्ड बाय वेन कैप पोस्ट 4 years, because warrants can be exercised after 4 years. Okay, this will be rupees 22.5 crore. This is the value of the debenture divided by rupees 100. You get number of debentures multiplied by 18 shares. This will give you a number of 4.05 crore. गाइस, ये ना मुझे थोड़ा सा डाइसी यहाँ पे लग रहा है क्योंकि आप देखो यहाँ पे ये आप दोनों को ऐड कर रहे हो ना 2.25, इट गिव्स यू 6.30 करोड़ का नंबर ऑफ शेयर्स. तो मैनेजमेंट के 6 करोड़ और वेन कैप 6.30 करोड़. तो मतलब द मेजर मेजॉरिटी होल्डिंग हैज बीन पास्ड ऑन टू द वेन कैप ओनली. एंड दैट इज वाई वी से दैट बिकॉज ऑफ द कंट्रोल बीइंग बिलो 50%, मिस्टर स्मिथ शुडंट अग्री फॉर दिस डील. मतलब शुडंट अग्री फॉर 18 शेयर्स अगेंस्ट वारंट. जो 10 शेयर ऑफर कर रहा है वो बिल्कुल ठीक है. तो अपने को यहाँ पे लिखना पड़ेगा एक नोट यहाँ बना करके. इट्स राइट डाउन कंक्लूजन. ओके, ए दस the growth is more than 20% as promised by Mr. Smith. ये एक बात हो गई, राइट है. दूसरी बात बी, Mr. Smith should not accept the demand of 18 shares as their own shareholding would fall below
would fall below 50%, which will lead to the dilution of the control, and they shouldn't accept it. So this was about the question, guys, and I hope you understood. So keep watching. Thank you so much.